जो सीने के अमराज में उनको कोई अगर शिकायत पैदा हो गई हो, बलगमी खांसी पैदा हो गई हो, खुश खांसी हो अगर हो गई हो, उसके लिए मैं आपसे एक ऐसी दवाई के बारे में शेयर करना चाहता हूँ जो हमदर्द दवाखाने की सदूरी, ये एक ऐसा बेहतरीन टानिक सिरप है जो अमराज खांसी के लिए है। बलगमी खांसी हो, खुश्क खांसी हो, इन्फ्लुएंजा हो, इसके लिए बेहतरीन चीज़ है। लेकिन जो अपने ख्वातीन हजरात शुगर ज़ियापीदस की मर्ज़ में जिनको शिकायत होती है, वो फ्री शुगर सदूरी भी बाज़ार से आप ख़रीद कर आप इस्तेमाल करें।